हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू एसएससी ट्रिक। और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जो सीएचएसएल का मार्क्स आया है उसके बाद आपको करना क्या है। ठीक है, क्या टाइपिंग टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट होगा, जो सारे क्वेश्चन आप मेरे से अभी तक पूछे वो सारे क्वेश्चन को मैं एक साथ कंबाइन करके ये वीडियो में आप आंसर दे रहा हूँ। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने के पहले एक छोटी सी बात आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को क्लिक कर दें। ठीक है, सब्सक्राइब करने से ये फ़ायदा होगा कि आपको वीडियोस मिलते रहेंगे और मुझे मोटिवेशन मिलते रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। टीयर 3 एसएससी सीएचएसएल टीयर 3 जो कि होता है टाइपिंग टेस्ट एंड स्किल टेस्ट के लिए। ठीक है, सबसे इम्पोर्टेंट बात ये क्वालिफाइंग इन नेचर रहेगा। इसके मार्क्स ऐड नहीं होंगे फाइनल मेरिट लिस्ट में, पर आपको पास तो करना ही है। ठीक है, तो जो फाइनल मेरिट लिस्ट निकलेगा वो टीयर 1 और टीयर 2 के कॉम्बिनेशन से निकलेगा। इनके दोनों के ही मार्क्स ऐड होंगे आपके मेरिट लिस्ट में। ठीक है, जिन्होंने एलडीसी के लिए अप्लाई किया था वो टाइपिंग टेस्ट देंगे और जिन्होंने डीईओ के लिए अप्लाई किया था वो स्किल टेस्ट देंगे। मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। टाइपिंग टेस्ट 35 वर्ड्स पर मिनट फॉर इंग्लिश मीडियम। इंग्लिश मीडियम में जो देंगे वो 35 वर्ड्स पर मिनट उन्हें टाइप करना होगा और जो हिंदी मीडियम में देंगे उन्हें 30 वर्ड्स पर मिनट टाइप करना होगा। नेक्स्ट, स्किल टेस्ट 15 मिनट्स का टाइम होगा जिसमें आपको एक शीट दिया जाएगा जिसमें 2000 टू 2200 स्ट्रोक्स होंगे, 2000 से 2200 स्ट्रोक्स होंगे और जिसको आपको टाइप करना है विद इन एन आवर। ठीक है, तो यही है हमारा आज के लिए। और फिर से जाने के पहले ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो। बाय बाय।